हेलो एवरीवन, वेलकम टू कंप्यूटर सर्वर सॉल्यूशन। आज हमने एक हाई एंड सर्वर बिल्ड किया है विद 24080 ग्राफिक कार्ड। तो ये रहे इसके सारे कंपोनेंट जो हमने यूज़ किए हुए हैं। प्रोसेसर हमने यूज़ किया है इंटेल कोर एक्सट्रीम i9-10980XE। मदरबोर्ड हमने यूज़ किया है गीगाबाइट का डिज़ाइनर 10G। रैम हमने यूज़ की है 32GB कॉर्सर वेंजेंस 8GB 3200 मेगाहर्ट्ज़। SSD 2TB Samsung 980 Pro NVMe एंड 24080 ग्राफिक कार्ड। कैबिनेट हमने यूज़ किया है कूलर मास्टर का कॉस्मोस 700P।